अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आपका रियल फूडी शाहिद मलिक। लो जी, आज मैं उस जगह पे पहुंच चुका हूं जो भाई लोग कह कह के थके कि भाई अली शान की सब्जी खाओ, अली शान की सब्जी खाओ। आज मैंने डिसाइड किया कि भाई सब्जी के साथ मैं यहाँ पे एक्सप्लोर करूँगा। इनकी एक बोनलेस हांडी है, उसका जो सीन है ना बहुत आउट क्लास है। उसके साथ भाई यहाँ के जो रेशमी कबाब है उनका जो साइज़ है ना तकरीबन इतना है। उसके बाद यहाँ की कस्तूरी बोटी, मलाई बोटी, रेशमी कबाब, उसके बाद चिकन नान। एक अनलिमिटेड फूड होगा क्योंकि भाई लोगों ने मुझे इतना रिकमेंड किया ना। मैंने आज सज्जी को नहीं करना, सज्जी बल्कि सज्जी को भी करना है, लेकिन सज्जी के साथ बाकी आइटम्स भी होंगी। तो बड़ी कोई ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। आपने इसको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। और जो लोग नए हैं, सब्सक्राइब का बटन नीचे है, तो सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब करें। तो आइए चलते हैं, चल के पहले कुछ सिनेमैटिक्स दिखाता हूँ, उसके बाद फिर फूड का रिव्यू करेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि भाई यहाँ की जो चीज़ें हैं वो कितनी कोई मज़ेदार हैं। तो एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हैं। तो आइए चलते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो जी जनाब भाई, फुल अनलिमिटेड किस्म का जो खाना है अली शान का, वो आ चुका है। लाइक उसमें प्रॉपर मैंने इसको आज जैसे कि शुरू में बताया था कि मैं एक्सप्लोर करूँगा और सही क्या कहते हैं कि डीपली एक्सप्लोर करूँगा इसको, क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों ने यार मुझे रिकमेंड किया कि तुम दूसरे लोगों की तो सज्जियाँ कर रहे हो, भाई अली शान भी किसी का नाम है। तो फाइनली मैं आज यहाँ पर आया सज्जी के साथ साथ मैंने भाई यहाँ पे करवाई इनकी बोनलेस सांडी, उसके बाद कस्तूरी बोटी, मलाई बोटी, उसके बाद चिकन नान, और जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ है ना, पहले मैं दिखाना चाहूँगा बाद में रिव्यू करूँगा ताकि आपको भाई यहाँ का सीन पता चले। और वो सीन है ये। अब यकीन माने ये मुझे तो कोई लग रहा है 1 फुट, शायद मैं मे भी गलत हो सकता हूँ, लेकिन इसका जो सीन है ना वो बहुत ही अमेजिंग है। तो अब मैंने आपको मेन अट्रैक्शन तो यहाँ की दिखा दी। तुसी कहते सी ना सजी सजी, एनू भी आगे हुण खाओ। अब शुरू करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ की जो सजी, बार बार जो लोगों ने कह के कि अली शान की सजी ट्राई करो, अब मैं करता हूँ और बताता हूँ कि कैसी है। उम्मीदें तो बहुत ज़्यादा हैं, अब इसको टेस्ट करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई बिल्कुल आप सच कह रहे थे, जिस बंदे ने मुझे रिकमेंड किया, चावल इतने भी मज़ेदार हैं, उनके अंदर जो फ्लेवर आ रहे हैं ना, बिल्कुल हल्का हल्का सा जो गर्म मसाले का एक पूरा टेक्सचर आ रहा है मुंह के अंदर जीरे का, वो बहुत मज़ा करवा रहा है। और जो क्या कहते हैं सब्जी है, फुल उसके अंदर मिसाले हैं और इतनी कोई मज़ेदार सब्जी है ना, यकीन मानो आज से ये भाई मेरी जो लिस्ट है उसमें टॉप पे हो गई है। तो अब चलते हैं हम अपनी मेन अट्रैक्शन की जानिब, और ये है यहाँ का भाई वही कबाब। असल में इसका नाम है रेशमी कबाब। अब इसको टेस्ट करते हैं और बताता हूँ कि भाई ये कैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके ऊपर भाई जो उन्होंने चीज़ मतलब डाली हुई थी, वो सीन ही बहुत ज़बरदस्त था। ओए होए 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 जालिम, क्या फ्लेवर है, क्या प्ले किया हुआ है। शक्ल से लग रहा है कि स्पाइसी है, बट बिल्कुल स्पाइसी नहीं है, बहुत ही माइल्ड फ्लेवर है। और जो चीज़ है ना, उसका जो टेक्सचर है, उसका जो पूरा सीन है, उसमें जो हल्की सी आपको मिठास मिलेगी ना खाने के वक्त, उन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है ना, और उसके बाद जो जूसीनेस है, बहुत ही ज़बरदस्त है, मज़ा आ गया। पर अब हम चलते हैं कढ़ाई की जानिब। ये जी यहाँ की वाइट कढ़ाई, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त आपने बनते हुए भी देखी, जो सारा सीन था इसका। और अब इसको टेस्ट करते और बताता हूँ कैसे। बिस्मिल्लाह। वाह, बहुत ही आला, फुल मज़ेदार। और यकीन माने इसका जो फ्लेवर है, जो टेक्सचर है, बार बार आज टेक्सचर कह रहा हूँ क्योंकि भाई यहाँ की जो चीज़ें हैं ना, उनमें हर एक चीज़ बिल्कुल अलग अलग आपको वाज़ेह हो रही है। अब इसकी जो ग्रेवी है बहुत ही ज़बरदस्त है, मतलब इसमें क्रीम जाती है, उसके बाद क्या कहते हैं कि दही जाता है, फिर काली मिर्चें, फिर सुरख मिर्चें इसमें नहीं डालते, सब्ज़ वाली मिर्चें, तो उनका जो एक कॉम्बिनेशन बनता है। और जब लास्ट के ऊपर वो भाई डालता है यार क्रीम, ओए होए होए होए, अंत हो जाता है। कढ़ाई बहुत ज़बरदस्त है, सब्जी भी बहुत ज़बरदस्त है, और जो रेशमी है ये तो भाई हाईली रिकमेंडेड है। और अब चलते हैं कस्तूरी और मलाई बोटी की तरफ। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको डिफरेंस बता दूँ कि मेन क्या है। जो कस्तूरी है, इफ़ यू आर अ स्पाइस लवर, कस्तूरी खा सकते हो, उनके ओनर ने मुझे बताया, क्योंकि इसके ऊपर वो धड़ा मिर्च का ना एक पूरा स्प्रिंकल करते हैं, ज़रा छिड़काव कह लो, तो ये बन जाती है कस्तूरी। मेकिंग दोनों की सेम है। और ये जो मलाई है वो सिंपल जिस तरह आपको पता है बनती है, लेकिन मैं सबसे पहले तो स्पाइस लवर जिस तरह आप सबको पता है, तो मैं पहले शुरू करूँगा यहाँ की भाई कस्तूरी बोटी, और उसका मैं बताता हूँ कि सीन कैसा है।
कोई इतना वो नहीं मैं इसको कह सकता, क्योंकि जिस तरह एज़ यूजुअल आपको दुकानों में मिलता है सेम वही चीज़ है, लेकिन थोड़ा सा क्या कहते हैं कि ना इसका जो टेक्सचर है, जो बनाने का तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। आई गेस ऊपर ऑयल प्रॉपर है, सिसमीज़ हैं, तो मज़ा तो आ रहा है, लेकिन उस लेवल की नहीं है जो सारी ये चीज़ें हैं। तो ये आज का सारा वीलॉग था, फूड रिव्यू था अलीशान का। आई होप सो कि आपको ये सारी चीज़ें ज़बरदस्त लगी होंगी, और स्पेशली दोबारा मैं उनको कहना चाहूँगा कि भाई बाकी सब्जी का जो लेवल है ना अलीशान का, ये आलीशान है, ज़बरदस्त। तो मेरा जो ओवरऑल एक्सपीरियंस था बहुत ज़बरदस्त था, और जो बाकी अब रेट्स और लोकेशन की बात है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाएँ, एक एक चीज़ का रेट आपको मिलेगा, उसके बाद लोकेशन भी मिलेगी। लोकेशन वैसे बता दें तो कि ग्रीन मार्केट का जो गोल चक्कर है वो जहाँ पे इतनी बड़ी बॉल बनी हुई है उसके बिल्कुल ऑपोजिट है अलीशान, इतना बड़ा लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पर आएँ, ये चीज़ जो हाईली रिकमेंडेड है। कढ़ाई भी आप खा सकते हैं भाई। यार मैं फिर लोग कहेंगे कि यार ये पेड़ है, यकीन माने खाना इतना कोई ज़बरदस्त है ना, अल्फाज नहीं है। तो आई होप अब आप भाई को इजाज़त दें। आई होप सो कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और अभी नाउ फॉर दिस टाइम सब्सक्राइब का बटन नीचे है, तो सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब करें। एंड नाउ फॉर दिस टाइम टीम रियल फूडी के साथ शाहिद मलिक, अल्लाह हाफ़िज़।